कोरोना वायरस का खौफ। कर्नाटक और कोलार में हजारों मुर्गे जिंदा जमीन में गाड़े। महाराष्ट्र में 5 करोड़ से अधिक के पोल्ट्री उत्पाद किए नष्ट। पोल्ट्री इंडस्ट्री को रोजाना 2000 करोड़ का नुकसान। देश भर में कोरोना वायरस का खौफ सिर चढ़कर बोल रहा है। हालत ऐसे हो गए हैं कि मुर्गा खाने वालों ने इससे किनारा कर लिया है, जिसके कारण इनकी कीमत काफी कम हो गई है। हालत यह हो गई है कि कर्नाटक के बेलागावी में एक पोल्ट्री फार्म चलाने वाले व्यक्ति ने करीब 6000 मुर्गों को ट्रक में भरकर खेतों में जिंदा गाड़ दिया। बेलागावी के गोकक तालुक में किसान नजीर अहमद मंगदर ने खेत में एक बड़ा गड्ढा खोदा और लगभग 6000 मुर्गों को एक ट्रक में भरकर उसमें गाड़ दिया। 47 वर्षीय नजीर का कहना है कि मेरे पास कोई अन्य विकल्प नहीं बचा था। इन मुर्गों पर करीब 6 लाख रुपए की लागत आई। इनके खाने और दवाइयों का खर्च अधिक है। उन्होंने कहा, कोरोना वायरस के खौफ से पहले जिंदा मुर्गे 50 से लेकर 70 रुपए प्रति किलो की रेट में बिक रहे थे। वहीं अभी इनकी कीमत 5 से 10 रुपए प्रति किलो तक रह गई है। 2.5 किलो का कोई चूजा बड़ा होने पर मुर्गा बनकर मुझे अधिकतम 25 रुपए तक दे देगा। किसान ने चूजों को जिंदा दफनाने का वीडियो भी बनाया, जो वायरल हो गया है। विडंबना यह रही कि यह खौफनाक वीडियो कोरोना वायरस के फैलने से रोकने के उदाहरण के तौर पर वायरल हुआ है। 9500 चूजे जिंदा जमीन में गाड़े। ऐसी ही घटना कोलार जिले के बांगरपेट तालुक में भी हुई है। यहां रामचंद्र रेड्डी नाम के एक फार्म के मालिक ने 9500 चूजों को जिंदा गाड़ दिया। इस फार्म को चलाने वाले सतीश ने मुर्गियों को दफनाने के फैसले के पीछे 20,000 रुपए तक के नुकसान का हवाला दिया। इसी प्रकार महाराष्ट्र के दुहान में भी एक पोल्ट्री किसान ने 5.8 करोड़ रुपए की कीमत के पोल्ट्री उत्पादों को नष्ट कर दिया है, जिनमें एक दिन के 1.75 लाख पक्षी और 9 लाख हैचर एग्स शामिल हैं। चिकन के थोक भाव में 70% की गिरावट। आपको बता दें कि केंद्रीय पशुपालन, डेयरी एवं मत्स्य पालन मंत्री गिरिराज सिंह ने पिछले दिनों बताया था कि मुर्गे से कोरोना वायरस फैलने के अफवाहों के चलते देश की पोल्ट्री उद्योग पर काफी असर पड़ा है। बकौल गिरिराज सिंह, उनको दक्षिण भारत से आने वाले एक सांसद ने बताया कि इससे पोल्ट्री उद्योग को रोजाना 1500 से 2000 करोड़ रुपए का नुकसान हो रहा है। वहीं केंद्रीय पशुपालन एवं डेयरी राज्य मंत्री डॉक्टर संजीव कुमार बालियान की माने तो इस अफवाह के कारण चिकन के थोक भाव में 70% तक गिरावट आई है। चिकन का भाव जहां 100 रुपए प्रति किलो चल रहा था, वह घटकर 30 रुपए प्रति किलो तक आ गया है। आपको बता दें कि कोरोना के कारण दुनिया भर में 4000 से ज्यादा लोगों की जानें चली गई हैं, जबकि 1 लाख से अधिक लोग इससे संक्रमित हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, पत्रिका टीवी।